हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आइए आज हम लोग अनबॉक्स करेंगे Vivo X Fold 5 12 GB रैम और 512 GB रोम के साथ। बैक कैमरा 50 मेगापिक्सल प्लस 50 मेगापिक्सल टेलीफोटो कैमरा 3x का जूमिंग मिल जाता है, प्लस 5 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है। फ्रंट कैमरा आपको 20 मेगापिक्सल इनर डिस्प्ले, 20 मेगापिक्सल आउटर डिस्प्ले मिल जाता है। प्रोसेसर आपको MediaTek Dimensity 9300 ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिल जाता है। 6.3 इंच एमोलेड डिस्प्ले, 7.9 mm थिकनेस फ़ोन मिल जाता है। IP68 69 का वाटर प्रूफ फुल्ली रेजिस्टेंट फ़ोन है। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करेगा।